जय श्री जगन्नाथ। नुआ सप्ताह रे नुआ गुमर कथा को अनेक अनेक स्वागत। या भितर आपण जानी थिबे जे क्राइम ब्रांच भारत विकास परिषदर जे सभापति अछंती सुरेंद्र पाणिग्राही बाबू को गोटे नोटिस देइछंती। नोटिस को नहीं कारण यही नोटिस टी अच्छी पूर्वतन 5T गोटे माने अद्भुत जोटा 5T बा मो उड़ीसार अध्यक्ष नवीन बाबूंकर पूर्वतन व्यक्तिगत सचिव VK पांड्यान को विरोध रे कौन तथ्य प्रमाण अच्छी ताकू क्राइम ब्रांच को दबा पाई नोटिस है एवं आसंता काली माने 6 तारीख होची प्रमाण पत्र दबार शेष तारीख बोली आपण 6 तारीख सुधा से देवे। यह को लेकर अनेक चर्चा आरंभ हो जाइए मीडिया रे साधारण लोक को भितरे जे एथर फसिबे पांड्यान बाबू एथर पांड्यान बाबू फसिबे क्राइम ब्रांच तांकू घांटीबो भारी अड़ुआरे नवीन बाबू एवं पांड्यान बाबू एमती तमाम चर्चा आरंभ हो जाइछि। आपण कौन भाबुछंती आपण कौन भाबुछंती ए जो नोटिस को लेकी क्राइम ब्रांच रो किंतु मु भाबुछि आजिर प्रसंगटी सेया ये एक निरुता धुआं बाण धर्म को आखिठार काहींकी तारी उपरे मु नवीन दास निर्भय रे आपण माने के मने पके कहि परिबे कि केबे सुरेंद्र बाबू क्राइम ब्रांच निकट रे अभियोग करथिले केबे एते दिन क्राइम ब्रांच सोईथिला काहे कि हठात ए नोटिस पछर कहानी कौन हेई पारे यारी उपरे जदि आपण टिके तर्जमा करिवे ताहले जानी पारिबे असल कारणटी कौन। मु आज ए जो नोटिस रो डिकोड करिबी एवं काहे कि ए प्रकार पदक्षेप क्राइम ब्रांच पक्षरु निया गला ताकू मध्य उजागर करिबी आपण माने जानिबे सुनिबे एवं तर्जमा भी करिबे। जदि आपनकर कोनोसी अन्य मत थाए जदि आपण तथापि भी भाबु थांती जे पांड्यान को घांटीब क्राइम ब्रांच पांड्यान हरड़ घणारे पड़िबे तबे आपण से संपर्क रे कमेंट बॉक्स को जिबे एवं मत रखिबे। आसीबा 2024 फेब्रुआरी उड़ीसा रे जेतेबेले नवीन शासन थिला बा पांड्यान को शासन थिला वस्तुतः यह पांड्यान को शासन थिला जेतेबेले उड़ीसा रे पांड्यान को शासन थिला सेतेबेले सुरेंद्र बाबू भारत विकास परिषदर जे मुख्य साहस संचय करिकी से क्राइम ब्रांच को गुटिए पिटिशन देले जो भली भाबरे बुलुथिले विभिन्न जगह को जाउथिले विभिन्न सरकारी कार्यक्रम रे अंशग्रहण करुथिले पांड्यान बाबू एवं यह को आईन रो खिलाफ करुछि ताकू नेकरी से 2024 फेब्रुआरी रे ठीक अछि ना पाखापाखि 2 वर्ष आ मासे परे 2 वर्ष हो जिवो 2 वर्ष परे काहे कि क्राइम ब्रांच रो मने पड़िला जे जने सुरेंद्र बाबू से गुटे पिटिशन देइथिले ताकू आमे तदंत परिसरभुक्त करिबु एवं सेथि पई नोटिस जारी करचंती जे तुम पाखरे बा आपणक पाखरे जो प्रामाणिक तथ्य अछि बा किछि इलेक्ट्रॉनिक्स तथ्य अछि से समस्त तथ्य प्रमाण आमुकु 6 तारीख सुधा दियो। अनेक धारणा हबो एई थर सरकार जागिले एई थर भिड़िबे पांड्यान को ठीक ना नहीं लागिबो कि नहीं कहंतु किंतु ना मु पुणी थरे कहबी दोहरेबी ये होउची
धर्म को आखिटार उड़िया को भूतेबार ये आउ गोटे सरल सहजतम उपाय कहीं प्रथम कथा मोर जो मु डिकोड करुच्ची 2 वर्ष समय कहीं नेले भारतीय जनता पार्टी सरकार आसिला 2024 जून 12 रे या परे जदि आटिट्यूड बदली जाइथांता कारण भोट थिला पांड्यान को विरोध रे वस्तुतः भारतीय जनता पार्टी रो समग्र प्रचार बोली आपण कहिबे ता थिला पांड्यान को विरोध रे अण ओडिया शासन क्षमता को नहीं जिबे या तो थिला सरकार बदली जिबा परे अर्थात जनता पांड्यान को विरोध रे एक निर्णायक भोट दबा परे ए सरकार को दायित्व थिला पांड्यान कर जेते सबु पांड्यान नवीन सरकार कर जेते सबु कारनामा ता ऊपर पर्दा हटेइबा कहीं कि मु सही प्रश्न क्राइम ब्रांच को पचारिबा को चाहूची आपण 2 वर्ष समय नेले कहीं 2 वर्ष परे एमिति कोन आवश्यकता पड़िला निर्वाचन प्रचार काल 22 23 24 रे से जो बुला चला करुथिले हेलिकॉप्टर रे जाउथिले विभिन्न सरकारी कार्यक्रम रे से एकक अंश ग्रहण करुथिले या द्वारा अन्य जनप्रतिनिधि माननकु से अणदेखा करुथिले ता उपरे क्राइम ब्रांच तदंत करिवार आवश्यकता कहीं देखा गला एटा को आपण भाबंतु आ गुटे कथा कहबी मु केवल एटा कहूनी आपण सुनंतु सब जगह बाड़ी ओडिशा पुलिस begin probe into alleged violation of power by aid of नवीन पट्टनायक पांड्यान कर कहीं कि सरकार का नियत उपरे संदेह करिवार यथेष्ट अवकाश अछि कहीं कि एक 2 वर्ष समय नेले कहीं कि एबे जागी क्राइम ब्रांच जागिला कहीं कि 3 क्राइम ब्रांच रो ट्रैक रिकॉर्ड कौन क्राइम ब्रांच रो ट्रैक रिकॉर्ड कौन आपण जानिथिबे ये क्राइम ब्रांच तदंत आरंभ हुए कहा को खसई दबा पाई फसैबा कथा तो अलग दूसरा कथा कौन सी बड़ बड़ लोक माने अनेक बड़ बड़ लोकों को किभली खसई दिया जाई पारिबो सेति पई क्राइम ब्रांच को लगा जाए आमे नवीन पट्टनायक समय सरकार को समय सेटा देखिछु ये मध्य आउ एक उदाहरण या पूर्वरु आपण जानिछंती पुलिस एसआई निजुक्ति स्काम परीक्षा स्काम क्राइम ब्रांच तदंत कुआडे कुआडे जाइथिला आपण एमती घुरुथला ने केते थर कहिछि ये मध्य थिला बड़ बड़िया को सुरक्षित रखिबा पाई ये मध्य पांड्यान को सुरक्षा देबा पाई ये होछि आउ एक सुचतुर उद्यम सरकार बदली जिबा परे 2024 अगस्त 14 तारिख रे जने आरटीआई एक्टिविस्ट तांको ना हैला सुधीर चरण महांती से जने एडवोकेट मध्य कैपिटल थाना रे पांड्यान बाबू को विरोध रे गुटे एफआईआर देले एतला देले ता भीतर को पूरा जाऊने खाली कहि दउछि एफआईआर टू इन्वेस्टिगेट पुलिस को तो अनुरोध करे आपण टिके तदंत करंतु इनटू ग्रॉस मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फ्रॉड माने सबु पांठी तोसरपात मेकिंग मैसिव ब्लैक मनी व्हाइट कर देइचंती भायोलेशन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ से जो सुरेंद्र बाबू जोटा लिखिचंती भायोलेशन ऑफ गवर्नमेंट नॉर्म्स एंड कंडक्ट रूल्स एक्सेप्टेंस ऑफ ह्यूज ब्राइब्स ग्रेटिफिकेशन फ्रॉम माइनिंग ओनर एंड अदर कंपनीज ये सबु करे आपण तदंत करंतु पुलिस जने एतला दबो ए पर्यंत अर्थात आउ किछि दिन पर सेटा ये भी 2 वर्ष होई जिवो जो एतला सुधीर बाबू देइथिले ताहाकू पंजीकरण करा गला माने रजिस्टर्ड हेला नहीं एतला खाली ये देले सरकार बदली जिबा परे गुटे एतला को कहीं की ग्रहण कराइबे माने तापर तदंत करिवे तदंत करी कहबे ना एमिति किछि बा प्रमाण पत्र ये जेमते मागिले प्रमाण पत्र से भी बहुत जिनस प्रमाण पत्र देइछन सुधीर बाबू जे किछि हेई नै ये गुटे फॉल्स एफआईआर ता भी तो कहि पारि थांते आदौ कौनसी पदक्षेप निया गला नेति क्या आपन दायी करेंगे पुलिस कौन मन इच्छा कर देथिबो अर्थात
राजनैतिक निर्देश थिबो जे कौनसी एफआईआर रेजिस्टर करो नाही हे गला ना नहीं धन माली रे तेणु एबे जो कहते एबे पांड्यान हरड़ घोड़ारे पड़ जिबे या आदौ नुहे आसीबा पुणी नवीन पट्टनायक विरोध रे मामला रुजु करबा पई प्रोसिक्यूट करबा पई सेतेबेले जे राज्यपाल थिले रघुवीर दास तांकु गुटिए आवेदन पत्र एई सुधीर बाबू करथिले जे आमको अनुमति दिया जाऊ आमे नवीन पट्टनायक छाड़ी दियंतु पांड्यान कहीं से तो तांको नारे शासन चलथुला ना नवीन बाबू को नारे आमे पांड्यान को कहीं दोष दबा नवीन बाबू को नारे आमे गुटिए मामला कोर्ट रे दाखल करिबु राज्यपाल सेति पई अनुमति देले नाही कारण आईन अनुसार प्रोसिक्यूट करबा पई मुख्यमंत्री को राज्यपालंकर अनुमोदन आवश्यक कोर्ट से कथा कहले जाओ सियाडू नहीं कि आस अनुमति देले केस आगे राज्यपाल अनुमति मध्य देले नहीं छाड़ी दिंतु बयस बेसी हो गलानी नवीन बाबूंकर छाड़ी दिंतु किंतु पांड्यान विरोध में गोटे एतला रेजिस्टर्ड है नहीं कहीं यार उत्तर जदि आपण माने मते खोजिकी देबे ताले मु कहबी सेटा ही ठीक ताले आजी कहीं गोटे नोटिस गला सुरेंद्र बाबू को जे सब प्रमाण पत्र दस्तावेज आमको दियो कहीं लोक हठात कि उठाइले एथर पांड्यान हरड़ घोड़े पड़े एथर पांड्यान नाचबे एथर पांड्यान घांटीबे माने क्राइम ब्रांच सब बहुत घांटे क्राइम ब्रांच घांटीब आमे माने खुशी किंतु एप्ली कहीं एथर मु असल डिकोडिंग को जीवी कहीं ताही होची आपण मान को आमोदित करिवो ए कारण सबू कारण असंतोष जन असंतोष गोटे लेवल ऊपर को गलानी जनता मोहभंग होची जो नुआ सरकार को ऊपर आस्था स्थापन करिकी 2 वर्ष पूर्वे जो जनादेश देइथिले सेतरे भट्टा पड़ी आवेग कमी कमुछि भी आउ असंतोष बढ़ुछि भी आपण सोशल मीडिया देखिबे कोउटी सरकार को समर्थन करिकी बा सरकार को प्रशंसा करिकी बा उत्साहित होइकी कौनसी प्रतिक्रिया आपण देखि परिबे नहीं जहा थिला जो दरमा वृद्धि से गुटे असंतोष को भयंकर भावे चारिआडे बढ़ी देला एक एक करी कहबी डिकोड करूची काहे कि पांड्यान को विरुद्ध रे तदंत नाटक आरंभ होईची आपण बुझिबे तर्जमा करिवे एवं यदि शोक्य मत किछि थाए देबे एक चाषी असंतोष गत वर्ष 2025 रे चाषी असंतोष नथिला 800 टंकार इनपुट सब्सिडी सेतिरे खुश किंतु छटनी कटनी थिला किंतु ताहा एते चाषी को प्रभावित कर नथिला एतर चारिआडे अव्यवस्था मंडी अव्यवस्था आ मंत्री माने जेमती गुटे गुटे दौछंती एवं आपण माने जानिकी आश्चर्य हो जबे माने चाषी को इलेइती या कहती टोकन मिली नहीं मंडी खोलिला धान निया जाऊ नहीं चारिआडे आमे एते धान नबु नहीं सबु धान निया जाई न पारे तमे बाहरे बिक तले आमे जो कहूँ 800 टंका सब्सिडी तले इनपुट सब्सिडी तले समते पाइबे नहीं जो माने मंडी रे बिकिबे सही माने पाइबे आउ अन्य माने अभावी बा डिस्ट्रेस सेल करिवे अभावी बिक्री करिवे ये जो प्रचार हो जाउची तो तार कारण भी अछि जदि आम उपमुख्यमंत्री जो कंस दरबार को जाइकी जदि एमान को जो नौटंकी बोली कहती एवं माने आपण शुणु किमती उपमुख्यमंत्री कनकवर्धन सिंहदेव पश्चिम ओडिशार नेता से कहते जो मैंने नौटंकी करुँच आसतु कंस दरबार नौटंकी करेंगे एपर्यंत कनक बाबू भावुंट जे ओडिशा रे राजा राजुड़ा शासन चली तेणु से जाकि नौटंकी करेंगे कंस दरबार रे नौटंकी करने एकमात्र अधिकार मिली मंत्री मानू साधारण लोक जाकि दर्शक देखिए कंस केमती डायलॉग मारुछंती कृष्ण बलराम केमती आसुछंती गोटे माहौल किंतु नौटंकी करबा पई कई जानती नहीं दरबार को साधारण जनता कहीं केमती कहले
जे जदि नौटंकी करिवार अछि ताले जो जो सब चासी रास्ता घाट रे बसुछंती निजे मानुछंती पुणी गुटे जदि एते नाही ताले मंत्री स्तरीय कमिटी काहे समीक्षा करथुला सब तो ठीक थिला नौटंकी करूछि किए नौटंकी सरकार करछंती एवं कहबे जदि आस कंस दरबार आसिकी माने कंस होउचंती आम माई बाप कंस को कहीदेले सी आमको सब प्रकार जो मंडी जो असुविधा अच्छी दूर कर दे असंतोष चाषी असंतोष खतरनाक असंतोष ठीक अच्छी दुई परीक्षा घुंची घुंची जाऊँगी हम कि न हम ये गोटे माहौल एमती है आम निजुक्ति पत्र दौचु बहुत भल कथा किंतु परीक्षा हो नहीं अनेक चारिआडे जो विभ्राट जेते थर हूँ ओटीटी आउ ये सबू आपड़ देखिए ओटीटी पुलिस एसआई तदंत हो केबे हम क्या जना ना ये प्रकार परिस्थिति रे बेकार मानक भितरे गोटे असंतोष बढ़ुची दुई समस्त मुझे वर्गीकरण करदेली किंतु साधारण जनता जो बढ़े दिगला विधानसभा अधिवेशन आगुतरा सरला से दिन सबू विधायक मानक दरमा बढ़ेदेले एते असंतोष हो गला चारिआडे समस्ते छी छाकर कले जदि सरकारी दल भावु था समस्ते जय जयकार कर राज्य विचरण करुवे तेणु बाध्य है कि जनभावना कथा कहीकि ये कौन कहले जे जनभावना को देखिए आम को स्थगित रखापी भारतीय जनता पार्टी विधायक माने मुख्यमंत्री को अनुरोध कले ठीक ना नहीं असंतोष कारण तीन टा असंतोष कही सारे चतुर्थ आज्ञा पॉल्यूशन सर्टिफिकेट नदेले तेल मिलबनी स्टिकर ग्रीन स्टिकर न मिले तेल मिलबनी लंबा लंबा धाड़ी पुणी कहते जे स्टिकर आवश्यकता नहीं मारले मार गौरवर कथा मंत्री कहले से विश्वास सृष्टि कर पारा नहीं सचिव उषा पाढ़ी को कहवा पड़ा स्टिकर आवश्यकता नहीं मैंने कि प्रकार ने मंत्री मंत्री 3 दिन 3-4 दिन है कही चलले केवल थरे कहले क्या छड़ा जीव ना समस्ते मानिबा को बाध्य कौन पाई आपण भावतु कौन पाई सड़क दुर्घटना घटुची आम बस जो येटा हूँ एते दिन पर आप देखिले आगुरी हो नथिला किंतु एबे हठात कमिटी हम परीक्षा करिवे आज कहीं आप भाव मो जो क्रूट जो चलाऊँगी आम बस आगुरी 25टा एक्सीडेंट रे 12 ना 13 जन मरचंती किंतु आज कहीं सरकार एमती हठात माने ठिया हो गले गोड़े पूरा बुलिबे से जे कमिशनर अच्छी परिवहन कमिशनर से ये करिवे परीक्षा नेबे अमुक करिवे धमक करिवे सबू दियाजिब से अड़ास लागिब ये जो कथाटा आज कहीं आगुरी तो हो पारता आपण भावतु ना ये राजधानी रे घटिला सिना ये गोटे जो मैंने देखी माने रास्ता को बाहर मो आम बस को चपेईदब मो बस रु आम बस रंग फंग बदलला परे मध्य किछि बदलिला कि ये गोटे असंतोष गोटे बड़ कारण आप देखुं केमिति भाव में कमिटी फमिटी गठन कथा आसला एटा जे रिएक्शन टू द पब्लिक सेंटिमेंट जो बढ़ुची ये हूँ गवर्नमेंट रिएक्शन गवर्नमेंट रो रिएक्शन टू ए पब्लिक रिजेंटमेंट बुझीपार तो जनता जनता भितर आक्रोश बढ़ुची स्मार्ट मीटर से कहवा पड़ा आगुरी कौन कथबार्ता हो स्मार्ट मीटर जे एडिशनल सिक्यूरिटी दबा को पड़ो पुणे ए सबू सरकार खर्च करेंगे टाटा टाटा पावर पाई स्मार्ट मीटर लगे ये भी गोटे बड़ स्काम जे नथिबो मु कहि पारुनी खोजिबा त कोन हेतिबा किंतु ये जो छोटिया छोटिया घटना एमिति असंतोष सृष्टि करूची बढ़ई बढ़ई की जाउची पानी एबे इंदौर जानचंती तो से 15-16 जन मरीगले दूषित पानी पीकी आमर एठी दूषित पानी पीकी होइजारे जाइथिले ए पर्यंत आमे हमर जो पंचायत राज मंत्री से मोरे मुकु बाबू को एजेंट भाया आसिले जो दौड़ी जी 2टा गुरुत्वपूर्ण मंत्रिमंडल ना मंत्री पदर विभागर सी मंत्री पंचायत राज ग्राम्य उन्नयन हेले कि किछि घर को पानी गलानी कि
टेप जो गुड़ा पड़ता सी तो प्रचार करी आमको भूते देले नबीन बाबू खोलीदेव टेप मुहरे पूरेद ढक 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 होगी मिनेराल पानी गुड़ा सब पशिज कोटी कोटी टंका खाली एडभार्टाइजमेंट रे बर्बाद कर चली घर को पानी ना ये सरकार कौन कर 2 वर्ष हो गलानी घर को पानी देले कि नहीं ना तेणु असंतोष लेवलटा कौटी या केमिति प्रेसिपिटेट केमिति माने उपशम करेंगे केमिति कमेबे केमिति खसाइबे केमिति जन असंतोष को तेणु जणिए आउ गोटे उपाय केवल अच्छी सी हेले भी के पांड्यान सरकार जानी जे भी के पांड्यान विरुद्ध में विजु जनता दल तो असंतोष अच्छी बड़ जनसाधारण मनन मध्य असंतोष अच्छी जे कहीं सरकार भी के पांड्यान विरुद्ध में कौन कार्यानुष्ठान नहीं नेउ जेते अभियोग अच्छी पांड्यान विरुद्ध में हेलिकॉप्टर कहतु हेलीपैड निर्माण को पाई हो अनेक जिनिस पिठा मिठा गिठा आउ से जो सरकारी कार्यक्रम स्कूल ले नाच कॉलेज रो नाच जेते सब सरकार चाहिए जुडिशियल इनक्वारी आदेश दे पारि जेकोसी गोटे छोट करप्शन दुर्नीति अभियोग उपरे ये तदंत आदेश दे पारि जोड़ी जोड़ी होगी जाइथा किछि करि नाहंती किंतु जेते बेले एमती जन असंतोष गोटे बड़ रूप धारण करुची एबे केवल लोकों आखिरे परदा ढांकिबा पई बा परल पकेबा पई आपण कहतु देखा हबनी आम मान को किछि आम मान एमती किछि देखुना ये होची भी के पांड्यान को विरोध रे क्राइम ब्रांच तदंत आरंभ होउची आरंभ हेई नै केवल नोटिस हेची क्राइम ब्रांच रो ट्रैक रेकर्ड आपण माने जानि छंती तेणु मु ए संपर्क रे आउ कोनोसी मतामत देबी ना एबे भी भाबुछंती कि जे सरकार जागिबाकू चेष्टा करिछंती भी के पांड्यान को निहाती टाणीबे तांकर ओमिशन कमिशन बाबद रे किछि कठोर निष्पत्ति नेबे एपली धारणा होची कि मोर हो नहीं कारण हैला ये केवल बढ़ी चलीथिबा जन क्रोध जन असंतोष जन आक्रोश को कमेइबा पई थमेइबा पई ये होची गुटिए मोहरा पांड्यान मोहरा आपण भाबंतु एवं आपण कहंतु जे ए जो नोटिस एटा होची गरम पानी एथिरे घर पोड़ीबार कोनोसी संभावना मु देखी पारु नहीं आपण माने यार उपरे मतामत अवश्य रखिबे अति गुरुत्वपूर्ण कथा ये पुणी सरकार विरुद्ध रे केमिति केमिति प्रत्येक इश्यू रे बढ़ी बढ़ी की जाउची असंतोष सरकार किछि डेलीवर करि पारु नहंती उत्सव बा इवेंट रु बाहरी पारि नहंती सरकार भितरे अत्यंत माने सरकारी दल भितरे बड़ कंदल अछि मंत्रिमंडल संप्रसारण करिबा एक कष्टकर व्यापार मुख्यमंत्री को पाई ये सबु भितरे जन असंतोष को चपेइबा पाई शेष अस्त्र सरकार होची पांड्यान देखा जाऊ पांड्यान मोहन सरकार को केते साहाय्य करि पारुछंती बा नाही तारि ऊपर आपण मानकर मतामत मु अवश्य मागिबी चाहिबी संतोष कुमार भोल सारा उड़ीसा रे उड़िया भाषा उड़िया अस्मिता सबू भाषण रे सीमित यह केबे भी वास्तव रे कार्यकारी होई पारिबो ना नाही संदेह एथिपाई केंद्र नेतृत्व दायी इंजीनियर चॉइस कौ दल भी ठीक नुहे आज्ञा निर्वाचन पूर्व देइथिबा कथार कार्यकारिता नहीं सीबीआई लगेई देबू रत्न भंडार गुमर खोला जीवो भ्रष्टाचार नेता मान छाड़बेनी क्या छड़ा आमर कहते बड़ा आश्चर्य कथा जी जहाँ करिथिबो आम आईन मंत्री कहले जो पांड्यान को नोटिस पांड्यान को नोटिस पाई जे जहाँ करिथिबो ये आहुरी हसर खोराक जोगुछि 2 वर्ष परे नोटिस देकी पुणी जे आवेदन करता तांकु नोटिस देकी आपण कहउछन्ती जे जहाँ करिथिबो से फल पाइबो देखा जाऊ आमे होपफुल सत्यनारायण दास बीजेपी दल ताबिल अफिसर राज विरुद्ध अभियोग आनी निज सरकार रे गुजरात अणउड़िया अफिसर हाथ में शासन टेकिदेले यह कौन ओडिया अस्मिता बाघ भाई प्रधान मोहन बाबू 15 पॉइंट कार्यक्रम ओडिया रे देले नहीं कहीं सुरेश चंद्र दास
धन्य सरकार सबू प्राइम पोस्ट अणु ओडिया एवं ओडिया अस्मिता बाहाना आपणक विश्लेषण निराट सत्य उच्च कोटीर प्रताप दास मोहन माझी जदि संपूर्ण 5 वर्ष मुख्यमंत्री रहिबे तेबे आसंता निर्वाचन में बीजेपी आसीबा संभावना धूलिसात होइजिवो। रमेश दास उड़िया लोक बोका बोली मोदीजी और शाह जानिछंती तेणुकरी उड़िया सिंहासन रे एमती लोकंकु बसाई देइछंती। संतोष विश्वाल सार प्रणाम उड़िया अस्मिता कही कही शासन को आसिले मात्र उड़िया अस्मिता को पदाघात कले। चंदन नायक मोदी आउ शाह जी निजे कौन सी निज उड़िया सी कौन कहे अण उड़िया कथा उड़ीसा को बिकिबे मिसिकी अपेक्षा कर लोके कांदिलेणी एथिपाई नवीन पट्टनायक बाबू भी दायी पांड्या उपरे भरोसा करिकी सबू नष्ट करदेले। आकाश साहू लोक मिछ कही भोट नहीं एबे किछि काम नाही बेकार गालुआ कथा बहुत कहते बीजेपी ठारू बीजेडी भल थिला भोट दे भूल करिछु ये थिला आपण मानकर मतामत। आज सप्ताह प्रथम दिन अनुरोध करी साहाय्य सहयोग सदिच्छा निहाती आवश्यक आमर बारकोड अच्छी आ जो सब अच्छी आपणकर से आमको साहाय्य करेंगे बोली मोर आशा अच्छी आमर स्वर अधिक शाणित हो जदि आपण मैंने चाहती आपण मैंने जो मैंने सब्सक्राइबर ही नहांती देखुंती समस्त को विनीत प्रार्थना आपण सब्सक्राइबर हेबे बेल आइकन को टच करेंगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे खुशी रे रहंतु खुशी बांटी चलंतु। जय श्री राम।